छींकते ही आंखें खुद ब खुद बंद क्यों हो जाती हैं? कभी सोचा है? जब हम छींकते हैं तब शरीर बहुत तेज प्रेशर बनाता है और नाक से हवा लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है। इस जोर के साथ आंखें खुली रखें तो प्रेशर आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए हमारा दिमाग ऑटोमेटिक आंखें बंद कर देता है, एक सेफ्टी मैकेनिज्म की तरह। तो अगली बार जब छींक आए और आंखें बंद हो, समझ जाना बॉडी खुद तुम्हारी रक्षा कर रही है। ऐसे और अमेजिंग साइंस फैक्ट्स के लिए फॉलो जरूर करो।